ನ್ಯೂಸ್ 13 ಸಕಾರಾತ್ಮಕ ವಿಷಯಗಳನ್ನು ತಿಳಿಯೋಣ, ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ತಿಳಿಸೋಣ. ನಮಸ್ಕಾರ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಇವತ್ತು ನಾವೊಬ್ಬ ಯುವಕನನ್ನು ಪರಿಚಯ ಮಾಡಲಿಕ್ಕಿದ್ದೇವೆ. ಆ ಯುವಕನನ್ನು ಪರಿಚಯ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ಯಾಕೆ ಅನ್ನುವಂಥ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬರುತ್ತೆ. ಸಾಧಾರಣ ಯಾಕೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಒಂದು ವಿಶೇಷತೆ ಇರಬೇಕಂದ್ರೆ, ಯಾಕಂದರೆ ಯುವ ಜನಾಂಗ ಇವತ್ತು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ನೋಡ್ತಿದ್ದೇವೆ, ಒಂದಲ್ಲ ಒಂದು ಸಾಧನೆಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ತಾನೆ ಇರ್ತಾರೆ. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಜೈದೀಪ್ ಇದ್ದಾರೆ. ಜೈದೀಪ್ ಜಿ ಹೈ. ಸೂರತ್ ಗುಜರಾತ್ನಿಂದ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಆದರೆ ವಿಶೇಷತೆ ಏನು ಅಂತಂದರೆ, ಅವರು ಟ್ರಾವೆಲ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟಲ್ಲಿ ಡಿಪ್ಲೊಮಾ ಇನ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್, ಟ್ರಾವೆಲಿಂಗ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್, ಅದರಲ್ಲಿ ಪದವಿಯನ್ನು ಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ. ಅದಾದ ನಂತರ ಅವರು ಸೂರತ್ನಿಂದ ಹೊರಟರು, ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿಯವರೆಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ವಿಶೇಷತೆ ಏನಂತ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಅವರ ಬಾಯಲ್ಲೇ ಕೇಳೋಣ. ಸೊ ಆ ದೃಷ್ಟಿಯಿಂದ ಇವತ್ತು ನಮಗೆ ಜೈದೀಪ್ ಅವರು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದಾರೆ. ಅವರನ್ನು ಪರಿಚಯ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅವರ ಒಟ್ಟು ಪ್ರವಾಸ ಹೇಗಿತ್ತು ಅನ್ನೋದನ್ನು ಕೇಳ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಜೈದೀಪ್ ಜಿ, ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ್ ಆಪ್ಕೋ. ಬಹುತ್ ಬಹುತ್ ಶುಕ್ರಿಯಾ. ಹಾಂ ಜಿ, ತೋ ಆಪ್ಕಾ ಸಫರ್ಕ್ಕೆ ಬಾರೇ ಮೇ ಬತಾಯೆಂಗೆ, ಔರ್ ಆಪ್ಕಾ ಮನ್ ಮೇ ಯೇ ಚಲತೆ ಹುವೇ ಔರ್ ಬೀಚ್ ಮೇ ಜೋ ಗಾಡಿ ಮಿಲ್ತಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಲೇತೆ ಹುವೇ ಆಪ್ಕಾ ತೀನ್ ರಾಜ್ಯ ನಿಕಲ್ ಕರ್ ಅಭಿ ಚೌಥಿ ರಾಜ್ಯ ಮೇ ಆಪ್ ಹೈ, ಗುಜರಾತ್ ಹೋಕರ್ ಆಯೇ, ಗೋವಾ ಆಗೇ, ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ಆಗೇ, ಔರ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಅಭಿ ಮಂಗಳೂರು ಮೇ ಆ ಗಯಾ. ತೋ ಪೂರಾ ಸಫರ್ ಕೆ ಬಾರೆ ಮೇ ಬತಾಯೆಂಗೆ, ಸಾಥ್ ಮೇ ಯೇ ಯೋಜನಾ ಕ್ಯಾ ಹೈ, ಆಪ್ಕೋ ಯೇ ಮನ್ ಮೇ ಕೈಸೆ ಆ ಗಯಾ, ಔರ್ ಆಪ್ಕಾ ಮಕ್ಸದ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಇಸಿ ಕೆ ಪೀಚೆ, ಯೇ ಸಭಿ ಹಮ್ ಬಾತ್ಚೀತ್ ಕರೆಂಗೆ. ಉಸ್ಸೆ ಪೆಹ್ಲೆ ಜೋ ಆಜ್ ತಕ್ ಆಪ್ಕಾ ಸಫರ್ ಕೈಸಾ ರಹಾ ಉಸ್ಕೆ ಬಾರೆ ಮೇ ಥೋಡಾ ವಿಡಿಯೋ ದೇಖ್ ಕರ್ ಆಯೆಂಗೆ ಹಮ್. ಪೆಹ್ಲೆ ಜೋ ದೇಖ್ನೆ ವಾಲೆ ಹೈ ಉನ್ಕೋ ಪತಾ ಲಗೆ ಕಿತ್ನಾ ಇದರ್ ತಕ್ ಕೈಸೆ ಆ ಗಯಾ, ವೋ ದೇಖ್ ಕರ್ ಬಾದ್ ಮೇ ಹಮಾರಾ ಬಾತ್ಚೀತ್ ಶುರು ಕರೆಂಗೆ. ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ನೋಡೋಣ, ಅವ್ರು ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೆ ಸೂರತ್ ನಿಂದ ಮಂಗಳೂರು ವರೆಗೆ ಹೇಗೆ ತಲುಪಿದ್ರು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಒಂದು ಒಂದೆರಡು ನಿಮಿಷದ ಆ ವಿಡಿಯೋ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದು ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಮಾತುಕತೆಯನ್ನ ಮುಂದುವರಿಸೋಣ. ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿ वापिस हम आ गए यहाँ पर रामा तीर्थ वाली जगह पे. जंगल आ गया है तो अभी हम पहुंच चुके हैं हाईवे पे और ये है चल के जाना है. आज स्पेशल दिन है, जन्माष्टमी है. बन जाएंगे लाने के लिए वे लोग बोले, वो पूरा का पूरा जंगल है. यहाँ के गांव वालों ने बोला है उबड़ी जाता है रास्ता, लेकिन हमने लेनी है लिफ्ट. अभी यहाँ पर ये देखिए बारिश का मौसम भी हो चुका है, तो बारिश आए उससे पहले निकल जाते हैं वरना बहुत दिक्कत होगी. ವೀಕ್ಷಕರೇ, ನೋಡಿದ್ರಲ್ಲ ಇವಾಗ ಯಾವ ರೀತಿ ಅವರು ಇಲ್ಲಿವರೆಗೆ ಮಂಗಳೂರಿಗೆವರೆಗೂ ಬಂದು ತಲುಪಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ಅವರನ್ನ ಇಡೀ ಪ್ರಯಾಣದ ಬಗ್ಗೆ ಅವ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಮಾತನಾಡೋಣ. ಜೈದೀಪ್ ಜಿ, ಆಪ್ಕಾ ಯೇ ಸಫರ್ ಕೈಸಾ ಪ್ರಾರಂಭ ಹೋ ಗಯಾ, ಯೇ ಆಪ್ಕೋ ದಿಮಾಗ್ ಮೇ ಕೈಸಾ ಆ ಗಯಾ, ಐಸಾ ಕುಚ್ ಕರ್ ಸಕೂ ಮೈ, ಇದರ್ ಸೇ ಉದರ್ ತಕ್ ಚಲ್ತೆ ಜಾವ್, ಬೀಚ್ ಮೇ ಜೋ ಮಿಲ್ತಾ ಹೈ ವೋ ಉಸ್ಕಾ ಸಫರ್ ಕೆ ಬಾರೇ ಮೇ, ಯೇ ಐಡಿಯಾ ಕೈಸೆ ಪೈದಾ ಹುವಾ ಆಪ್ಕೆ ಮನ್ ಮೇ, ಇಸ್ಕೆ ಬಾರೇ ಮೇ ಹಮಾರಾ ವೀಕ್ಷಕೋಂ ಕೋ ಬತಾಯಿಯೆ. ತೋ ಸಬ್ಸೆ ಪೆಹ್ಲೆ ಜಬ್ ಮೇ ಸ್ಕೂಲ್ ಮೇ ಥಾ, ತಬ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಟೂರ್ ಹೋತೆ ಹೈ ನಾ, तो उसमें मैं जाता था तो मुझे बहुत अच्छा लगता था क्योंकि अलग अलग लोगों से मिलते थे, फिर नई नई जगह जाते थे. तो मैंने सोचा कि मुझे इसी में कुछ करियर बनाना है ऐसा टाइप. तो फिर मैंने डिप्लोमा किया ट्रैवल मैनेजमेंट पे, तो वो एक थियरी हो गई कि आप कैसे ट्रैवल कर सकते हो या दूसरों को करवा सकते हो. लेकिन उसके बाद मुझे आइडिया आया कि मुझे खुद पहले भारत को देखना है. वैसे तो मैं पूरी दुनिया देखना चाहता हूँ, लेकिन पहले मुझे भारत को एक्सपीरियंस करना है सही तरीके से. और उसके लिए अगर मैं फ्लाइट लेके कहीं जाऊँगा
तो एक तो वो एक्सपेंसिव बहुत ज्यादा होगा, दूसरा कि रियल भारत नहीं दिखेगा, वो कमर्शियलाइज हो जाएगा। ठीक है, तो मुझे आइडिया है कि मैं चलते चलते जाऊँ तो गांव कस्बे वहाँ के लोगों, बहुत सारे लोग मिलेंगे मुझे, ज्यादा से ज्यादा लोगों से मैं मिल पाऊंगा, ज्यादा से ज्यादा मैं अपने सफर को लंबा कर सकूंगा, तो ज्यादा लोग मिलेंगे। तो मुझे आइडिया है कि मैं चलते चलते जाऊँ, अगर बीच में कोई लिफ्ट देता है तो लिफ्ट ले लूँ, अगर नहीं तो चलते जाओ, दिन में जितना भी चलना पड़े, थक जाओ तो वहाँ पर ही रुक जाओ। और भारत में बहुत अच्छा है क्योंकि लोग भी बहुत अच्छे हैं, अभी तक का सफर मेरा बहुत अच्छा हुआ है, 33 दिन हो चुके हैं मेरे पूरे। तो वहां से ये आइडिया आया कि मुझे भारत को अच्छे से देखना था, तो उसके लिए एक ही ऑप्शन था, या तो चल के जाओ या तो लिफ्ट लेके जाओ। तो मैंने वो दोनों को कंबाइन कर दिया, जब चलता हूँ तो चलते जाता हूँ, अगर लिफ्ट मिल जाती है तो लिफ्ट ले लेता हूँ। अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया है ये तो, और आपको भी ये खर्चा भी बहुत कम होगा। होगा हाँ, खर्चा भी अगर मैं भारत की बात करूँ अभी तक तो बहुत कम खर्चा आता है, क्योंकि लोगों को पता चलता है कि वो मतलब कश्मीर से कन्याकुमारी की यात्रा पे निकला है और ऐसे घूमता है, मतलब चल के लिफ्ट लेके, तो खाना उसके पास, हाँ अतिथि देव भव बोलते हैं नाम जी से, तो उसके पास जो खाना होता है उसमें से आधा मुझे दे देते हैं और मेरे साथ बातचीत करते हैं, तो अकेलापन भी नहीं महसूस। ऐसा एक भावना है अभी अभी जो आया है, नया जमाना चल रहा है ना, ऐसा बोलते है कोई जिंदगी में अच्छा आदमी सभी गया है, अभी कोई नहीं बचा, अच्छा आदमी बहुत कम है, ऐसा सुनने को मिलता है। आप तो आपके बात सुनने के बाद ऐसा लगता है अभी भी भारत में ऐसा लोग बहुत है। अरे बहुत है, उसके पास खाना होगा ना उसमें से आधा वो मुझे दे देगा, वो शायद भूखा रह जाएगा हाँ। लेकिन मुझे नहीं जाने देगा। ऐसा भी अनुभव ठीक है। तो अभी ऐसा आपका योजना बन के आप अगस्त 1 तारीख को निकला, फर्स्ट तारीख को निकला सूरत से। सूरत से इसके जाने से घर में कुछ बाधा ही नहीं आया क्या आपको? नहीं, कैसे ये क्यों जा रहे, मैं पैसा देता हूँ फ्लाइट में जाओ, ऐसा क्यों चल रहे, ऐसा कुछ घर में क्या? ये घर पे वैसे तो पहले से ही पता था घर पे कि इसको ट्रैवल ही करना है, इसमें ही कुछ करना है, तो वैसे मुझे समझाना पड़ा कि मुझे ये सब वजह से ट्रैवल करना है, मतलब कि लोगों से ज्यादा मिल सकूं, तो भारत को अच्छे से देख सकूं, उसकी वजह से मैं फ्लाइट वगैरह नहीं लेना चाहता। और 2 साल का टाइम दे दीजिए मुझे, मैं पूरे भारत को देख के आ जाऊंगा ऐसा। अच्छा, तो वो समझ गए, थोड़ी मेहनत करनी पड़ी लेकिन हाँ, समझ गए, परमिशन मिल गई। परमिशन मिल गई। अच्छा ठीक है, अब बातचीत करते रहते हैं घर को। हाँ, घर पे मोस्टली दिन में एक बार बात हो जाती है, सुबह शाम नेटवर्क जब रहता है तब। ओके ओके, जो आज तक का 4 आपने राज्य, 4th राज्य में अभी है, इसमें आपको बताइए, आप हमको वीक्षकों को बताइए, जैसा कि आपका जो अच्छी एक उदाहरण नहीं तो अच्छी एक अनुभव ऐसा रहा मेरे को, अरे मैं अच्छी रास्ता चुना हूँ, इस हौसला और थोड़ा बढ़ाया है, ऐसा एक उदाहरण बताइए, घटना बताइए, आप सबको बताना चाहते हैं। हाँ हाँ हाँ, तो हुआ ये कि मैं गोवा में था, गोवा में, और ऐसे ही मतलब लिफ्ट ले रहा था। अच्छा। तो एक काका मिले, अंकल थे, बुजुर्ग अंकल थे। हाँ। तो वो पहले सूरत में रह चुके थे, मतलब वो मेरे साथ मेरे पास बैठे आके और बोले कि क्या करता है, मतलब पूछने लगे कि क्या करता है, ऐसा क्यों करता है। तो उसको पता चला कि मैं ऐसे घूमता हूँ, तो उसने मुझे अपने घर पे इनवाइट किया कि तू मेरे आज मेरे घर पे आ जा, हमारा भाग्य है कि इनको ऐसा देखने को मिला है, मतलब उसने उस तरीके से मुझे ट्रीट किया कि भाग्य है मेरा है। तो फिर उसके घर पे मैं गया, वो नॉन वेज खाते थे लेकिन मेरे लिए स्पेशल वेजिटेरियन खाना बनाया। अच्छा। हाँ, दाल चावल बहुत कुछ बनाया। फिर उसके घर में मुझे एक रात रुकने की जगह थी, फिर उसके जो अड़ोसी पड़ोसी थे उसको बुलाया कि देखो ये ऐसे घूमता है, मतलब तो सब आए, सब ने मेरे साथ परिचय करवाया, सब ने मेरे साथ फोटो खींची वगैरह, बातचीत काफी हुई। तो अच्छा लगता है कि जब ऐसे कोई मिलता है, बहुत अच्छा लगता है। फिर अभी कर्नाटका की ही बात करूं तो हसाखंभी करके एक जगह है याणा के उसके पास, हसाखंभी, तो वहां पर मैं पहुंचा था करीब शाम को 6-7 बजे। तो वहां पर एक यक्षगाना करके प्रोग्राम हो रहा था, यक्षगाना करके मंदिर था छोटा सा, तो उसमें मैं गया, तो मेरे पास वो बोर्ड है ना ये
कश्मीर टू कन्याकुमारी वाला, तो वहाँ के लोगों ने देखा। हाँ, तो फिर उसने भी बातचीत शुरू की कि ऐसा क्या है, क्यों देखना चाहता। तो मैंने बोला कि इस वजह से मैं भारत को देखना चाहता। तो उसने भी सेम मतलब उसके प्रोग्राम में मुझे शामिल कर लिया। फिर उसने बोला कि सब इंट्रोड्यूस करवाया थे इसको, तबला वादक बोलते हैं इसको, मतलब जो भी यक्षगान में क्या क्या होता है उसका परिचय करवाया। फिर मेन जो यक्षगान होता है मतलब बहुत बड़ा प्रोग्राम, तो उसके वीडियोस दिखाए। फिर मतलब बहुत कुछ उसका जो कल्चर के बारे में वो बहुत कुछ मुझे बताया, तो बहुत अच्छा लगता है। फिर तो आज तक का सफर आपको बहुत हौसला दिया है और जाने के लिए खबर मिला है आपको। अच्छा ठीक है, तो आगे का सफर के बारे में प्लानिंग कैसा है? जैसा कि हम शुरू में जैसा कि एक ट्रैवलर ऐसा चलते जाना प्लानिंग होना चाहिए, जैसा कि चलो बस मिल जाता है हम उतर देंगे, ऐसा नहीं होता है। आपको प्लानिंग करना पड़ता है। उस प्लानिंग के बारे में बताइए, जैसा कि एक आपको देख के किसी को एक अच्छा जयदीप जी ने किया है हम भी कर सके, ऐसा उसका तैयार कैसा करना, इसका ये पहले से कैसा चॉकआउट करना, इसको प्लानिंग कैसा करना, इसके बारे में बताएं तो क्या बताएंगे थोड़ा। अच्छा, तो प्लानिंग में क्या है कि लॉकडाउन जब था ना, तो मैं काम करता था, तो काम तो लॉकडाउन में सब कुछ बंद था, तो लॉकडाउन ने बहुत काम किया। तो मैंने सब जगह के बारे में, हर एक जगह के, हर एक स्टेट के बारे में बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत सारे इंटरनेट पे रिसर्च की, बुक पढ़ी। तो उसमें जो भी मतलब अच्छे अच्छे जगह थी जिसका कोई महत्व है प्राचीन में भी, और सिटी तो मैं कवर करता नहीं हूँ, लेकिन जो भी अच्छी अच्छी जगह थी उसके बारे में उसकी बुक बनाई। मेरे पास डायरी है पूरी की पूरी 600 दिन की, जिसमें मैंने प्लेस लिखे हुए कि मुझे इस जगह पे जाना है, लेकिन वो सिर्फ एक रफ प्लान कह सकते हो आप, ऐसा कंफर्म नहीं है कि इसी जगह पे जाना है, कोई अलग अलग से जगह। जैसे आप मिले मुझे और आपने बोला कि यहाँ पर एक प्राचीन वो है मंदिर है, तो लेकिन वो फेमस नहीं है, आप वहाँ बहुत अच्छा है, वहाँ के लोग अच्छे है, वहाँ का कल्चर अच्छा है, तो जाके देखो, तो मैं वहाँ पर भी जाऊँगा। जैसे कर्नाटका की बात है कि मैं बदामी में था, बदामी, तो वहां पर एक फैमिली मिली, तो उसने मुझे बोला कि आप कपतगुड्डा जाके देखो, कपतगुड्डा गदक डिस्ट्रिक्ट। तो उसने थोड़ी तारीफ की कि बहुत अच्छी जगह है आपके लिए, बहुत मस्त जगह है। तो मैं वहां पर भी जाके देखा, बहुत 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 अच्छा लगा मुझे। हाँ, और उस जगह के बारे में शायद टाइम्स ऑफ इंडिया में भी आया है कि प्योरेस्ट ऑक्सीजन इंडिया में वहां पर पाई जाती है, तो वो मुझे वहां जाके पता चला। तो वैसे मेरे पास जगह लिखी हुई है कि कितने दिन कहां पर रहना है, लेकिन वो कंफर्म नहीं है। करेक्ट, के तो लेकिन एक रॉक मदीना चाहिए, कहां से कहां जाने वाले हैं, एक एक बार गाड़ी नहीं मिलता, बरसात आ जाता है, रुकना वही पड़ता है, वही पड़ता है, डेट और कितना दूर जाना है वो तय नहीं होता, लेकिन जगह रूट तो होना चाहिए, रूट बना हुआ है कि यहाँ से यहाँ जाना है। ओके, ऐसा आप तैयार करके निकले हैं। ओके, तो आपका आने वाला दिन में क्या सोचा है, कहाँ पर जाना का, और कहाँ से कन्याकुमारी से कश्मीर तक कैसा पहुंचने का तय किया है आपने? बस ऐसे ही कि मेरे पास जगह लिखी हुई है कि आज मुझे, जैसे कि कल लिखा था मैंने कि मुरुडेश्वर से मुझे पहुंचना है उडुपी, लेकिन मुझे उडुपी में 2-3 घंटे रुक के फिर मैंगलोर आ गया, ऐसा। तो ऐसी जगह लिखी हुई है कि मैंने कि यहाँ से यहाँ पहुंचना है, पूरा मतलब कश्मीर से कन्याकुमारी और कन्याकुमारी से कश्मीर तक जाना। हाँ, जाना। एक बात ऐसा है, जैसा कि आज तक आप 4 राज्य जाकर इधर आ गए हैं, इसमें से परसेंटेज देखा तो कितना चली है, कितना लिफ्ट मांगे हैं, जैसा कि गाड़ी में कितना चली है, चलते हुए कितना, ऐसा एक डिवाइड कर दिया तो कितना हो सकता है? अगर परसेंटेज में देखे तो मैं करीब 60% लिफ्ट लिया हूँ। अच्छा, 40% चला। हाँ ठीक है, 60% लिफ्ट लिया। ऐसा आप जो 60% बता रहे, इसी के कारण ही भारत में ऐसा लोग है, मदद करने वाले लोग अभी तक भारत के अंदर है, ये हमको जानने को मिल रहा है। बहुत बढ़िया है, और थोड़ा कुछ बोलना चाहते हैं आप? हाँ, अभी मैं कहना चाहूंगा
युवा लोगों को या जो भी ट्रैवल करना चाहते हैं, तो उसके मन में कहीं ना कहीं होता है कि बहुत पैसे लगते हैं ट्रैवल करने के लिए। लेकिन अगर आप सही में ट्रैवल करना चाहते हो तो एक बार घर से निकल के देखो, भारत बहुत अच्छा देश है। भारत में मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वारा है, पेट्रोल पंप है, मदद करने वाले लोग हैं, आपको खाना देंगे, आपको रहने के लिए जगह देंगे, उसके घर में रुकाएंगे, तो उससे ऐसे आप कम खर्चा कर सकते हो और रियल भारत को देख सकते हो। आप होटल में जाके अगर आप रुकोगे तो वो रियल भारत नहीं है, वो भी कभी कभी करना पड़ता है, लेकिन रियल भारत अगर आप कोई गांव में जाते हो, कोई कस्बे में जाते हो और वहां जाके रुकते हो, फिर वहां के लोगों से बात करते हो, वहां के टेम्पल में रुकते हो, वहां के गुरुद्वारे में, वहां के मस्जिद में, तो आपको रियल भारत देखने को मिलेगा। तो अगर आप सही में घूमना चाहते हो तो बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप सिर्फ निकल के देखो। आपको भारत ऐसा देश है कि हर तरफ से सपोर्ट करेगा, और बस ट्रैवल करते रहिए, घूमते रहिए, देखते रहिए। यस, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपका ये इसको भी दिखा दीजिए। हाँ, ये मेरे पास बोर्ड रहता है, मैं अपना दो बैग है, तो बड़ा वाला बैग है ना, उसमें मैं ये बोर्ड टंगा के रखता हूँ जिसमें लिखा है कश्मीर टू कन्याकुमारी अराउंड इंडिया इन 600 days। तो 600 दिन का मेरा प्लान है समथिंग, तो मुझे लगता है कि ज़्यादा ही होगा 600 से। और मेरी एक छोटी सी यूट्यूब चैनल है और इंस्टा आईडी भी है, तो ये दी गई है। अच्छा, ये बहुत हेल्प करती है क्योंकि पीछे लिखा हो रहता है ना टंगा हुआ बोर्ड, तो लोग पूछते हैं कि कैसे जा रहे हो, तो आपको बातचीत करने के लिए कोई मिल जाता है, फिर कोई खाना प्रोवाइड कर देता है, बहुत हेल्प करती है चीज़। ये चीज़, हाँ, आपका पहचान देते हैं। हाँ, मेरी पहचान है, एक आईडी पासवर्ड की जरा हो गई मेरी। अच्छा, कश्मीर टू कन्याकुमारी में जा रहा हूँ ऐसा। ಬಹುತ್ ಬಹುತ್ ಧನ್ಯವಾದ ವೀಕ್ಷಕರೇ. ನಾವು ನೋಡಿದ್ವಲ್ಲ, ಜೈದೀಪ್ ತಮ್ಮವು ಸೂರತ್ನಿಂದ ಗುಜರಾತ್ನಿಂದ ಹೊರಟಿದ್ದಾರೆ. ಈ ರೀತಿಯ ಒಂದು ಯೋಚನೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಅವರು ಕಾಶ್ಮೀರದಿಂದ ಕನ್ಯಾಕುಮಾರಿಯಿಂದ ಕಾಶ್ಮೀರದವರೆಗೂ ತಮ್ಮ ಯಾತ್ರೆಯನ್ನು ನಡ್ಕೊಂಡು ಅಥವಾ ಇನ್ಯಾವುದೋ ಮಾರ್ಗವಾಗಿ ಸಹಾಯ ಕೇಳಿ ಪೂರೈಸ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಸಂಪೂರ್ಣ ಇಲ್ಲಿವರೆಗೆ ಬಂದಿರುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ಯೋಚನೆಗಳನ್ನು, ನಮ್ಮ ವಿಚಾರಗಳನ್ನು ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಹಂಚಿಕೊಂಡ್ರು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಇನ್ನಷ್ಟು ಅವರಿಗೆ ಮುಂದಿನ ಯಾತ್ರೆ ಏನಿದೆ ಅದು ಯಶಸ್ವಿ ಆಗಲಿ ಅಂತ ನಾವು ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಮುಕ್ತಾಯ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ. Please subscribe to our channel. Click on the bell icon for the latest notification.